आज के वीडियो का टॉपिक हाउ टू बिल्ड ए कंप्यूटर। आज के इस वीडियो में हम एक कंप्यूटर बिल्ड करेंगे जो कि स्टेप बाय स्टेप इस प्रोसेस को समझेंगे। अगर आप ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज नहीं रखते हो तब भी आप इस वीडियो के माध्यम से अपना पीसी बिल्ड कर सकते हैं। एक कंप्यूटर बिल्ड करने के लिए क्या क्या पार्ट लगते हैं तो चलिए समझते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए एक कैबिनेट जिसमें हम सारे पार्ट को आसानी से सेट कर सके। 2 नंबर पे हमें चाहिए एक अच्छा सा पावर सप्लाई जो कि हमारे पीसी को पावर देने का काम करेगा। 3 नंबर पे है मॉनिटर जो कि स्क्रीन देखने के लिए काम आएगा। 4 नंबर पर है मदरबोर्ड जिसमें हम सारे पार्ट ऐड कर सकेंगे। 5 नंबर में है प्रोसेसर जो कि हमारे पीसी का दिल है एक प्रकार से, यानी कि हमारे पीसी का मेन पार्ट है। 6 नंबर पर है एसएसडी जो कि हमारे पीसी को अच्छा स्पीड देने का काम करेगा और स्टोरेज के रूप में हम हार्ड डिस्क को यूज करेंगे। 7 नंबर पर रैम है जो कि अच्छा परफॉर्मेंस निकाल कर देगी हमें। 8 नंबर पर है ग्राफिक्स कार्ड जो कि हमें एडिटिंग, गेमिंग या अच्छी वीडियो की क्वालिटी निकाल कर देगा। 9 नंबर पर है कीबोर्ड और माउस जो कि आप अपने बजट के अनुसार चॉइस कर सकते हैं। यह तो हो गए सारे पार्ट। अब आपको किस पर्पस के लिए कंप्यूटर चाहिए, गेमिंग, एडिटिंग, कोडिंग, बेसिक या किसी बेसिक यूज़ के लिए चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आपको अपने कंप्यूटर का कॉन्फ़िगरेशन चुनना है। तो आप अपनी ज़रूरत के अनुसार अपना कॉन्फ़िगरेशन बना सकते हैं। अपने बजट के अनुसार कॉन्फ़िगरेशन कैसे निकालें इसके लिए मैं कुछ वेबसाइट को आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आप यूट्यूब की मदद से भी अपने बजट के अनुसार अपना कॉन्फ़िगरेशन निकाल सकते हैं। मेरा कॉन्फ़िगरेशन है वो वीडियो एडिटिंग और ग्राफिक्स डिज़ाइन को टारगेट करके बनाया हुआ है। मैं इसको मोबाइल रिपेयरिंग सॉफ्टवेयर करने के लिए भी यूज़ करूँगा। तो मैंने मेरा कॉन्फ़िगरेशन निकाल लिया है। तो चलिए इसको स्टेप बाय स्टेप कैसे हमें सेट करना है और शुरू से लेकर लास्ट तक हमारा पीसी पूरा कंप्लीट होने तक ये वीडियो होने वाला है। तो बने रहिए इस वीडियो में। सबसे पहला स्टेप, हम पावर सप्लाई को कैबिनेट में सेट करेंगे और हम फिटिंग करेंगे। तो केबल मैनेजमेंट का भी अच्छी तरह से ध्यान रखेंगे ताकि दिखने में हमें प्रोफेशनल लगे। तो पावर सप्लाई लगाने के बाद अब हम मदरबोर्ड को अनबॉक्स करेंगे और सबसे पहले जो छोटे छोटे काम होते हैं, जो मदरबोर्ड में एसएसडी लगाना, प्रोसेसर लगाना, ये अब हम स्टार्ट करेंगे। तो मदरबोर्ड को मैंने निकाल दिया है। तो सबसे पहले हमारा जो एसएसडी है वो इसमें लगेगा। तो बहुत ही सिंपल तरीके से इसको आपको लगाना है। तो ये 250 GB का किंगस्टन का एसएसडी है जो कि मैंने ऑनलाइन बाय किया हुआ था। तो दोस्तों, आप अगर ठीक तरह से देखेंगे तो आपको कहाँ पर कौन सी चीज़ बैठेगी ये आपको सिर्फ बारीकी से देखने से ही समझ में आएगा। तो ये देखिए, आपको इस तरह से बिठाना है और नॉर्मल सा प्लग करना है अंदर। तो यहाँ पर एक छोटा सा स्क्रू था, इसको आपको लगा देना है। इसके ऊपर जो ढक्कन है
उसे हमें स्क्रू लगाकर पैक कर देना है। तो इस तरीके से हमारा एसएसडी सेट हो चुका है मदरबोर्ड में। तो ये देखिए हमारा एसएसडी मदरबोर्ड में सेट हो चुका है। अब हम निकालेंगे प्रोसेसर को। तो ये देखिए ये प्रोसेसर के साथ ये हमारा i5 प्रोसेसर है इंटेल का 9th जनरेशन का। तो इसमें ये जो कूलर, ये हमारा कूलर है और नीचे पर हमारा प्रोसेसर है। तो सबसे पहले हमें हमारा प्रोसेसर लगाना है। बहुत ही सिंपल तरीके से ये प्रोसेसर बैठ जाएगा। सबसे पहले आपको इस क्लिप को निकाल देना है। और ये देखिए यहाँ पर आपका प्रोसेसर बैठ जाएगा। तो हमारा प्रोसेसर का काम डन हो चुका है। अब इसके बाद हमें जो मदरबोर्ड में लगाना है वो है कूलर। तो प्रोसेसर सक्सेसफुली हमारे मदरबोर्ड में लग चुका है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, हमें कूलर को लगाना है इसके ऊपर। तो कूलर लगाते वक्त आपको एक ध्यान रखना है, उसके सॉकेट की तरफ ही आपको सॉकेट को देखना है। जहाँ पर उसका सॉकेट है वहीं पर आपको लगा देना है। तो जब भी आप कूलर को फिट करेंगे तो ध्यान रखेंगे कि उसका सॉकेट उसी की तरफ है। तो सबसे पहले हम कूलर को सेट करेंगे और उसके बाद उसका सॉकेट लगाएंगे। तो हमारा प्रोसेसर और कूलर भी सेट हो चुका है।
तो कैबिनेट के साथ ये जो स्टील का पट्टी आता है, सबसे पहले हम इसको सेट करेंगे। उसके बाद ये हमारा यहाँ पर मदरबोर्ड लग चुका है। तो अब हम इसमें हार्ड डिस्क भी लगा देते हैं। तो अब हम केबल को सॉकेट में बिठा देंगे। तो जितनी भी केबल हमारी मदरबोर्ड में लगेगी उतनी हमने मदरबोर्ड में लगा दी है, और जो एक्स्ट्रा जो केबल है वो हम पिछली साइड में बांध कर रखेंगे, क्योंकि इधर इसका कोई यूज़ नहीं होने वाला है। जितनी केबल यूज़ होगी उतनी हमने इधर ले ली है, मदरबोर्ड पर लगा दी है। तो सारे कनेक्शन लगा देने के बाद मैं आपको एक बार दिखा दूंगा कौन सा वायर कहाँ पर लगाना है। और जितनी भी एक्स्ट्रा केबल थी वो हमने हार्ड डिस्क के नीचे रख दी है। तो इस तरह से हमारा आधा काम हो चुका है।
तो अब हम इसमें सेट करने वाले हैं रैम को। तो रैम को हमने लगा दिया है। तो इसके बाद अब हम ग्राफिक्स कार्ड लगाएंगे। तो यहाँ पर ग्राफिक्स कार्ड बैठ नहीं रहा है, इसके लिए हमें मदरबोर्ड को थोड़ा निकालना पड़ेगा बाहर। तो मदरबोर्ड को हमने बाहर निकाल कर इसमें ग्राफिक्स कार्ड लगा दिया है और फिर से हम मदरबोर्ड को सेट करने वाले हैं कैबिनेट में। तो फाइनली हमारा ग्राफिक्स कार्ड लग चुका है।
तो फाइनली हमारा सब फिटिंग हो चुका है और हमने इसको टेस्ट भी किया है। तो यहाँ पर ग्राफिक्स कार्ड और ये सारा मदरबोर्ड में ठीक से सेटल हो चुका है। तो हम अब कर देते हैं कैबिनेट को पैक। तो कैबिनेट का जो सारा प्रोसेस था वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो अब हम कनेक्ट करेंगे मॉनिटर को। तो दोस्तों हमारा काम हो चुका है, मॉनिटर को हमने जोड़ दिया है। अब इसको कनेक्ट कर देते हैं। तो मॉनिटर से जो केबल निकलता है वो आपको ग्राफिक्स कार्ड में लगाना है। तो मैंने पहले इसको ऊपर लगा दिया था मदरबोर्ड में, तो उसने डिस्प्ले नहीं आ रहा था। फिर मैंने इसको ग्राफिक्स कार्ड में लगाया, उसके बाद हमारा डिस्प्ले आया। तो हम इसको कनेक्ट करते हैं, कीबोर्ड और माउस कनेक्ट कर देते हैं। तो हमारा सारा प्रोसेस टोटली हो चुका है। अब हमें एक बूटेबल पेन ड्राइव चाहिए, जो कि उसमें हमारे विंडोज़ 10 का सेटअप होगा, जो हमने लोड कर दिया है। तो मैंने बूटेबल पेन ड्राइव बना दिया है। अब जो हमारा एक ही वर्क रह चुका है, इसमें हमें सेटअप करना है।
पहले हमने सारा चेक कर दिया है। यहाँ पर आपको हार्ड डिस्क, SSD, रैम और सारे उस जो आपने पार्ट फिट किए हैं उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको दिखाएगा। तो हमारा सारा कंप्लीट हो चुका है परफेक्टली। सेटअप हमारा स्टार्ट हो चुका है। तो हमारा सेटअप कम्प्लीटली हो चुका है और हमारा PC अब यूज़ करने के लिए रेडी हो चुका है। इसी तरह से कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। अगर इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।